अगर बदलाव से कुछ अच्छा होता है तो बदलाव अच्छा है। मैंने छोटी छोटी बातों को दिल से लगाना छोड़ दिया है। मेरे पीठ पीछे या आगे कोई कुछ भी कहे, कहता रहे, मैंने उसे अपमान समझना छोड़ दिया है। मुझे नहीं साबित करना कि मैं एक अच्छी इंसान हूँ। अगर किसी को ठीक लगती हूँ तो ठीक, नहीं लगती हूँ तो और भी बढ़िया। अब मुझे नहीं मांगनी बेवजह माफी और ना ही मुझे महान बनना है। मुझे कोई समझे या ना समझे, मैं खुद को समझने लगी हूँ। नहीं रहा मुझे महफिलों का शौक, अब मैं खुद को पर्याप्त लगने लगी हूँ।